Good morning students. Yesterday we have discussed page number 26. Today we will move on the page number 27. In the worksheet 3rd, you all can see that there is, you have to underline the wrong describing word. जो गलत describing word रहेगा उसको underline करना है. But वो underline मे बी कि वो उतना क्लियर नहीं आता, डेट्स वाई आई अनसर्कल्ड इट. आप लोग इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा. लाइक फॉर द चॉकलेट वर्ड देयर इज 5 डिस्क्राइबिंग वर्ड्स आर गिवेन, ऑफ देम 1 इज रॉन्ग. लाइक देयर इज सॉफ्ट, टेस्टी, स्वीट, हार्मफुल, स्लो. तो द रॉन्ग वन इज द स्लो. अ चॉकलेट कैन नॉट बी अ स्लो और फास्ट चॉकलेट, सो इट्स अ रॉन्ग डिस्क्राइबिंग वर्ड. इन केस ऑफ ड्रेस बी, it could be new, red, costly and neat, but it can't be clever. So clever will be the wrong describing word for dress. In case of book, book could be holy. Holy means pavitra kitab. Holy, interesting, good, old. इस तरह की हो सकती है, but it can't be soft or thick. ऐसे नहीं कहा जा सकता book को. And again the movie. मूवी में एक्साइटिंग, रिच, बोरिंग, एंटरटेनिंग, लॉन्ग. तो इट कैन बी एक्साइटिंग मूवी, बोरिंग मूवी, एंटरटेनिंग आर अ लॉन्ग मूवी, बट इट कांट बी अ रिच मूवी. तो रिच इज द रॉन्ग डिस्क्राइबिंग वर्ड फॉर इट. इन केस ऑफ बेबी, देयर इट बेबी मे बी नॉटी, एक्टिव, क्यूट आर इनोसेंट, बट वी कांट यूज द वर्ड थिक आर थिन फॉर अ बेबी. So we have, I have simply encircled the wrong describing word. You have to underline it, okay? Now moving to the second part, there what you have to do, you have to add at least one describing word before the underlined noun and rewrite the sentence in the space provided. आपको क्या करना है, एक डिस्क्राइबिंग वर्ड को ऐड करना है जिस नाउन को अंडरलाइन किया गया है. लाइक द प्रिंसेस वॉज स्लीपिंग ऑन हर बेड, तो यहाँ पे प्रिंसेस और बेड दोनों को अंडरलाइन किया गया, तो इनके आगे आप एक अच्छा सा डिस्क्राइबिंग वर्ड लगाएंगे. सो द प्रिटी प्रिंसेस वॉज स्लीपिंग ऑन हर कंफर्टेबल बेड. ओके, तो सो हियर द प्रिटी प्रिंसेस, प्रिटी वर्ड इज डिस्क्राइबिंग अबाउट द प्रिंसेस एंड द कंफर्टेबल वर्ड डिस्क्राइब्स अबाउट द बेड. The second example is, the lady gave the boy some money. It could be written as, the rich lady gave the poor boy some money. So here the rich and poor words describes the condition of lady and boy. In the third example, the clouds cover the sky. So we can write it, the black clouds covered the blue sky. Alright, moving to the page number 28. The nightingale sang a song. It could be written as, the beautiful nightingale sang a sweet song. The baby broke the ink pot. The naughty baby broke the new ink pot. The soldier killed the enemy. The brave soldier killed one enemy. यहाँ पे ब्रेव और वर्ड इज डिस्क्राइबिंग अबाउट द सोल्जर एंड वन इज डिस्क्राइबिंग अबाउट द हाउ मैनी एनिमीज वेयर प्रेजेंट देयर. द स्टूडेंट सॉल्व द क्वेश्चन, तो इसके आगे हम कैसे लिख सकते हैं इसको, द वाइज स्टूडेंट सॉल्व द न्यू क्वेश्चन. अगेन देयर इज द डू इट योर सेल्फ पार्ट. Here you have to circle the describing words in the following story. I have done some, but some are willingly quit that, because that will be done by you. इसमें से सारा मैंने नहीं किया, मैंने एक दो को छोड़ा सिर्फ इसलिए ताकि आप लोग उसको find out करें और उसको कर सकें. A rich man once employed a mahout for his elephant. The mahout was a cruel man and did not love the elephant. तो यहाँ पे rich और cruel को हमने encircle किया है, because both are describing about the man. One day he went to a busy market riding on the elephant. He felt thirsty and bought a tender coconut. Tender word मतलब कि बहुत मुलायम सा, अच्छा सा tender coconut to drink
इट्स स्वीट जूस. He broke the coconut on the elephant's head and the elephant was very angry. तो उसने क्या किया, उसने कोकोनट पीने के बाद उसको ब्रेक कर दिया एलिफेंट हेड को, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा गया था. He was a clever creature. Clever means बहुत समझदार, क्रिएचर मतलब जीव था. Thought of teaching the heartless man a lesson. उसने सोचा कि वो जो heartless महंत था उसको मैं एक लेसन सुनाऊँगा. On the way back, the elephant saw a big coconut tree laden with the green and juicy coconuts. The elephant plucked a huge coconut on its long tongue and gave the mahant mighty blow on the head with the coconut. तो उसने क्या किया कि उसने एक छोटा सा, एक अच्छा सा, बढ़िया सा नारियल तोड़ा और उसको उठा के महंत के सर पे मार दिया, just to teach him a very good lesson. इसमें से कुछ को डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को मैंने सर्कल किया है और कुछ को नहीं किया, इस बात को ध्यान रखिएगा और उनको अनसर्कल करके आपको मुझे बताना है. अगेन मूविंग अहेड, देयर इज़ द पेज नंबर 29 वेयर यू हैव टू, देयर इज़ अ माई डॉल मीन्स यहाँ पे एक डॉल बना के उसके बारे में कुछ लाइन्स लिखी गई है. बट दिस यू हैव टू ड्रॉ एनी डॉल, एनी क्लाउन और एनी जिनी इन द गिवन स्पेस. ये जो स्पेस दिया गया है इसमें आप कुछ भी एक चीज़ ड्रॉ करेंगे एंड यू हैव टू डिस्क्राइब अबाउट इट. आप इसमें अपना कोई एक टॉय भी बना सकते हैं, जैसे मान लो आपके पास एक अच्छी सी कार है तो यू कैन ड्रॉ योर कार हीयर, या फिर अगर आपके पास एक बहुत ही अच्छी सी कोई डॉल है या डॉल हाउस है या फिर कोई टेडी बियर है, कुछ भी आप ड्रॉ करके उसके बारे में बता सकते हैं कि हाउ डज इट लुक, वो कैसा है, बाई यूजिंग some very good describing words like there's a pretty teddy bear or about that color. इसके बारे में describe करते हुए you have to line some few lines here. Okay, so I hope you all able to do so, और अगर कोई भी confusion आए तो please ask me.